वेलकम टू रेडॉन वेब टीवी। आज साउंड डेमो वंस अगेन मैं आपको दे रहा हूँ। MH1515 एडवांस का फ्रंट लोड है और आप डिफरेंस इसमें कर सकते हैं कि MH5050 में और इसमें क्या डिफरेंस है। मुझे कोई बहुत ज़्यादा ख़ास फ़र्क नहीं लगा, लेकिन बहरहाल ये है कि इसमें बेस की जो क्वालिटी है वो MH5050 की थोड़ी सी इससे इंक्रीज़ है और डिज़ाइनिंग चेंज है, डबल ट्यूटर है उसके अंदर। और MH1515 इसका साउंड डेमो